धर्मपत्नी बर्फ का तूफान आ रहा है, जल्दी कुछ करो। जिसका डर था वही हुआ, जल्दी से अंदर चलो, ठंड बढ़ती चली जा रही है। इस गाड़ी की सारी खिड़कियां बंद कर दो, हमारे पास यही इकलौता गाड़ी का घर है। तुम कहाँ थे? अब बाहर मत निकलना। ये लो कंबल, सुनो, बाहर गाड़ी का शीशा फूट रहा है क्या? जल्दी से बाहर चलो, गाड़ी को पूरी तरह से पैक कर देंगे हम लोग। हमारे पास यही इकलौता गाड़ी का घर है, अगर उसे भी कुछ हो जाएगा हम लोग कहाँ रहेंगे? ठंड बढ़ती चली जा रही है। ऐसा करो, चाय पीकर सब लोग सो जाओ। ये लो दोस्तों, आप लोग इस गरीब की वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज।